लोग आ गए हैं. ओके गाइस, सो टुडेस क्लास, इन टुडेस क्लास वी विल बी डिस्कसिंग अबाउट द फर्स्ट चैप्टर ऑफ ऑर्गेनिक इन अकॉर्डिंग टू आवर 12th क्लास, दैट इज हैलो अल्केन्स एंड हैलो अरेन्स. ठीक है, हैलो अल्केन्स एंड हैलो अरेन्स. सो इन दिस चैप्टर वी विल बी डिस्कसिंग मेनी थिंग्स, बिगिनिंग फ्रॉम क्लासिफिकेशन, नोमेनक्लेचर, फिजिकल प्रॉपर्टीज, केमिकल प्रॉपर्टीज एंड देयर यूजेस. Okay, so we have, it's like we have again board for board level and for entrance level, but I'll be completing the board level plus touching almost 60-70% for entrance. Rest remaining will be discussing in again in the evening class. Okay, so this class is mainly focused on board level and many of the mechanisms related to entrance. So whatever, if you properly hear the class with proper attention and proper enthusiasm, obviously you'll get to learn so many things. Okay, so let us begin this chapter. Hello alkanes and hello arenes. Okay, so देखिए हैलो अल्केन्स एंड हैलो अरेन्स, एज अ नेम इम्प्लाइज है ना, हैलो अल्केन्स ना. सो वी एज वी नो दैट अल्केन्स आर ए पार्ट ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड्स एंड ऑर्गेनिक कंपाउंड्स कैन बी क्लासिफाइड एज अल्केन्स इफ वी हैव ऑल द बॉन्ड्स इन द फॉर्म ऑफ ए सिंगल बॉन्ड, और द बॉन्ड्स विच आर एग्जिस्टिंग इन अ कंपाउंड आर ऑल सिंगल बॉन्ड्स फॉर दिस कार्बन, एटलीस्ट कार्बन चेन, देन इट कैन बी कॉल्ड एज ए हैलो, कैन बी कॉल्ड एज ए अल्केन. And we are using the word haloalkane means what? We have replaced something in that compound with halogen. So halogen is shortly called as halo. So what we have done is we have replaced something in that compound with halogen. So now the point is we cannot replace the carbon itself. Why? Because carbon ka hi chain banta hai. So carbon ko replace nahi karte hain, but replace karne ke liye hume hydrogen mil jata hai. So whenever we are replacing a hydrogen with a halogen, we can call that as a haloalkane. Similarly, we have haloarenes. So haloalkane and haloarene, here also we are replacing hydrogen only, but the two compounds in which the halogen is getting substituted are different. Agar hamara pehle original compound aapke ek aliphatic compound hoga, aliphatic compounds are those compounds which are actually straight, they are not in the form of ring, generally classified as straight compounds or ring, you know. So straight compounds hai na, jahan par aapke सारे के सारे आपका लीनियर फॉर्म में रहते हैं जनरली, एंड उसमें आप अगर हाइड्रोजन को रिप्लेस कर दिए देन हम उसको हैलो अल्केन बोलेंगे. एंड यहाँ पर आप एक रिंग से, पर्टिकुलरली एरोमेटिक रिंग से, बेंजीन हो गया जैसे एरोमेटिक रिंग, वहां से अगर हाइड्रोजन रिप्लेस करके आप अगर एक्स लगाएंगे देन इट इज रिफर्ड एज हैलो अरीन, है ना. सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी नीड टू डिस्कस, इस पर हम डिस्कस क्यों कर रहे हैं, व्हाई दिस चैप्टर इज इंपॉर्टेंट एंड हाउ इट इज हैविंग एप्लीकेशन इन आवर डेली लाइफ. If you see what happens, industrially इसको बहुत ज्यादा use करते हैं. These haloalkanes and haloarenes behave as non-polar solvents. Okay, the first use है ना, जहाँ पे हम industry में use करते हैं non-polar solvent जैसे use होता है. Secondly, as we know, there are some drugs which are based on you know these compounds, just like chloramphenicol. And chloramphenicol is a drug which is actually or medicine which is formed from this haloalkane. So therefore, it is also important. Similarly, we have uses in hospitals in the form of anesthesia and anesthetic drugs. Hai na? So there are many uses from starting from your industry to hospital and forming drugs. So because of the many uses of these compounds, this chapter is considered as important. Okay. So let us begin. Haloalkane bana kaise? So how did we get this haloalkane? Very simple, guys. What we are doing to do is we are taking a aliphatic compound. Aliphatic compound में से आप अगर हाइड्रोजन को हटा के हैलोजन लगा देंगे then we get a haloalkane. Okay, example, aliphatic compound बोलने को straight रहना चाहिए. You can take the simplest, smallest example. We can take स्मॉलेस्ट बोलने पर सिंगल हो जाएगा, थोड़ा बड़ा ले लेते हैं. वी कैन टेक टू कार्बन्स और थ्री कार्बन्स. इफ आई एम टेकिंग टू कार्बन्स देन आई हैव
CH3 CH3, जिसको हम लोग दो कार्बन का अल्केन बोलेंगे. सो दो कार्बन का अल्केन मीन्स इथेन. सो इथेन में से क्या करेंगे, एक हाइड्रोजन को हटा के X लगाएंगे. सो दिस विल गेट कन्वर्टेड इनटू CH3 CH2 X, है ना. सो दिस हैज कन्वर्टेड इनटू हैलो इथेन. ओके, सो ये हो गया आपका हैलो इथेन, बिकॉज आपने हैलोजन लगा दिया. एंड X के जगह में कुछ भी हो सकता है, स्टार्टिंग फ्रॉम फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन एंड आयोडीन. हैलोजन्स मींस ग्रुप 17 एलिमेंट्स. सो ग्रुप 17 एलिमेंट्स आप अगर जब रिप्लेस कर देंगे देन वो बन जाएगा आपका हैलो अल्केन. सो आपका एलिफेटिक कंपाउंड्स. अगर आप एरोमेटिक कंपाउंड से करेंगे, एरोमेटिक कंपाउंड से करेंगे तो वही होगा, बट आपको मिलेगा हैलो अरीन. ठीक है, एग्जाम्पल एरोमेटिक बोल रहे हैं तो ऑब्वियसली इट शुड बी इन द फॉर्म ऑफ अ रिंग, प्लस उसका कुछ और भी प्रॉपर्टीज होना चाहिए, जैसे कि आपका हमने देखा था 11th क्लास में हकल रूल. यस, हकल रूल को फॉलो करना चाहिए, बस कॉन्जुगेशन में होना चाहिए और भी है, बट बेसिकली वो क्या होना चाहिए, इट शुड बी इन द फॉर्म ऑफ अ रिंग. या ऑफ कोर्स, बहुत बढ़िया. तो यहाँ पर बोल सकते हो कि सारे कार्बन sp2 hybridized, और यहाँ पर आप बोल सकते हो कि सारे कार्बन आपका sp3 hybridized. डबल बॉन्ड आ गया तो obviously sp2 आ ही जाएगा. कॉन्जुगेशन आने के लिए आपको डबल बॉन्ड चाहिए. कॉन्जुगेशन मीन्स अल्टरनेट डबल बॉन्ड्स. सो जो कि इसमें है डबल बॉन्ड सिंगल बॉन्ड, डबल बॉन्ड सिंगल बॉन्ड. सो sp2 hybridized कार्बन रहेगा. इसमें आप अगर हाइड्रोजन सारे कार्बन के पास, इसका फॉर्मूला तो आप जानते हो C6H6 है. इसका मतलब क्या है, सारे कार्बन के पास एक एक का हाइड्रोजन है जो कि नहीं दिख रहा है. Why? Because this is a bond line formula में हम लोग जनरली ये दिखाते नहीं है कि हाइड्रोजन है करके. Why? Because by default कार्बन का जो बेस्ट फ्रेंड है वो हाइड्रोजन है. तो कार्बन का जो बेस्ट फ्रेंड हाइड्रोजन है तो आपको दिख नहीं रहा है एक बॉन्ड. हर कार्बन का आप देख सकते हो तीन तीन बॉन्ड है, एक दो तीन, एक दो तीन, एक दो तीन, चार बॉन्ड होना चाहिए. एक बॉन्ड नहीं दिख रहा है बाय डिफॉल्ट, ऑब्वियसली वो हाइड्रोजन के साथ, हाइड्रोजन के साथ बना चुका है. सो हाइड्रोजन के साथ जो सारे कार्बन बना है सिंगल सिंगल बॉन्ड नहीं दिख रहा है, बट हम उसको क्या करेंगे, रिप्लेस कर देंगे विथ एक्स. सो मान लीजिए ऊपर वाला कार्बन का हाइड्रोजन को हटा के हमने एक्स लगा दिया. तो एक्स लगाते वक्त हमें आपको, हमें यहाँ पर दिखाना पड़ेगा कि यहाँ पर ऊपर में एक्स लगा है, है ना, एक्स लग गया. हाइड्रोजन को नहीं दिखाने से चलेगा, बट और भी कुछ लगा रहे तो आपको दिखाना पड़ेगा. सो इसका फॉर्मूला हो जाएगा C6H5X. ठीक है, एंड दिस विल बी योर हैलो अरीन. हैलो अल्केन एंड वो हैलो अरीन. ठीक है, नेक्स्ट कमिंग टू क्लासिफिकेशन, हाउ टू क्लासिफाई दिस. सबसे पहला क्लासिफिकेशन आता है जी बेस्ड ऑन नंबर ऑफ हैलोजन आपने लगाए इसमें, है ना. जैसे कि देखिए गिव द हेडिंग क्लासिफिकेशन. फर्स्ट क्लासिफिकेशन इज बेस्ड ऑन नंबर ऑफ हैलोजन्स सब्स्टिट्यूटेड. ठीक है, तो आप अगर एक हाइड्रोजन को सब्स्टिट्यूट किए, बस एक हाइड्रोजन को, देन हमें क्या मिलेगा, इफ वन हाइड्रोजन इज सब्स्टिट्यूटेड, है ना, हमें क्या मिलेगा, वी गेट ए मोनो मोनो हैलो अल्केन. मोनो वाई बिकॉज सिंगल, मोनो रिफर्स टू सिंगल. सिमिलरली डाई ट्राई, तो कब तक जा सकता है वैसे, जब तक आपके सारे के साइड हाइड्रोजन रिप्लेस नहीं हो पाएंगे तब तक वो क्लासिफिकेशन बढ़ सकता है, तब तक आपका नया नया कंपाउंड बन सकता है. कार्बन को तो हटा नहीं सकते हो, हाइड्रोजन को तो हटा सकते हो. तो सिमिलरली अगर टू हो गया, If two hydrogen atoms are substituted, तो dihalo, है ना. If three are substituted, then आपको मिल जाएगा trihalo. ये जैसे mono halo alkene बोल रहे हैं, वो भी आपका क्या होगा, mono halo arene बनेगा. यहाँ पर आपका बन जाएगा mono halo arene. वैसे dihalo arene, trihalo arene,
जनरली मैक्सिमम 3 तक जाते हैं, क्योंकि उसके ऊपर जो बनता है ना उसका यूजेस हमारा नहीं है, ऐसा नहीं कि हम नहीं जा सकते हैं. वी कैन रिप्लेस ऑल ऑफ द हाइड्रोजन्स, एक्सेस क्लोरीन लेके वी कैन रिप्लेस ऑल ऑफ द हाइड्रोजन्स, एक्सेस हैलोजन लेके, बट अगेन वी डोंट फाइंड यूज, तो दरकार नहीं है. व्हाई टू पुट एक्स्ट्रा एफर्ट इफ यू डोंट हैव फाइंड यूज. सो देयरफॉर द पॉइंट इज मेनी केसेस में आपका 3 तक ही जाते हैं क्लासिफिकेशन. सो मोनो डाई, यस सर, मोनोहैलो अल्किन नहीं होता जो? मोनोहैलो अल्किन देखो हो सकता है, पॉसिबल है, बट अगेन द पॉइंट इज व्हाट, ऑब्वियसली आप क्या कर रहे हो, एक हैलोजन एक अल्किन के ऊपर लेके आ रहे हो. आप एक अल्किन के ऊपर जब लेके आ रहे हो, आप किसके ऊपर क्या कर रहे हो, यू आर रिप्लेसिंग दिस हाइड्रोजन. सो ये हाइड्रोजन को जो आप रिप्लेस कर रहे हो उसके ऊपर डिपेंड करता है कि अल्किन एंड अल्किन में जो है कौन जल्दी हैलोजन को सब्स्टिट्यूट करेगा, है ना. व्हाई, बिकॉज हमने हैलोजन को ऐड किया तो ये हो गया सब्स्टिट्यूशन, बहुत जल्दी हो गया. बट अल्किन पे जब करेंगे सब्स्टिट्यूशन तो वहां पर सब्स्टिट्यूशन नहीं बोलेंगे हम, वहां पर क्या करेंगे, एडिशन करेंगे. आपको अगर थोड़ा सा याद होगा आपको कि अल्किन जो है वो आपका एडिशन रिएक्शंस देते हैं, दे डू नॉट गिव सब्स्टिट्यूशन रिएक्शंस, याद है आपको? हां सर. व्हाई, बिकॉज़ अल्किन्स में क्या होता है, सिग्मा एंड पाई बॉन्ड होता है, ठीक है. तो पाई बॉन्ड ज्यादा अनस्टेबल होता है, अगर कोई हैलोजन आ गया ना तो पाई बॉन्ड को तोड़ के ऐड कर डालेगा, है ना. जैसे कि एग्जांपल, आप अगर CH2 है ना, अल्किन, अल्किन पे आप अगर हैलोजन लेके आए तो क्या होगा, वो हाइड्रोजन को रिप्लेस नहीं करेगा बल्कि ऐड हो जाएगा वहां पर CH2 double bond CH2 plus Cl2, ऐसे ले लिया. यहाँ पर कैटलिस्ट चाहिए, यहाँ पर जनरली एक सॉल्वेंट लेते हैं CCl4. तो यहाँ पर क्या होगा ना, ये आके इधर एंड इधर में ऐड हो जाएगा, तो ये बन जाएगा CH2 Cl CH2 Cl. तो अल्टीमेटली क्या हो गया जी, इट हैज बिकम ए अल्किन. तो लिए थे आपने अल्किन तो बन गया क्या, अल्किन. सो देयरफॉर वी डू नॉट फाइंड दोस काइंड ऑफ स्पेसेस, व्हाई, बिकॉज़ डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड टूट जाते हैं. यस, तो चलिए आगे चलते हैं. यस, अल्काइन को वही होगा, अल्काइन पे करोगे तो डबल बॉन्ड पहले टूटेगा एंड डबल बॉन्ड भी टूट के आपका सिंगल बॉन्ड तक आ जाएगा, ठीक है. डबल बॉन्ड जो पहले बीच में बनेगा वो आपका अनस्टेबल रहेगा, तो जब तक स्टेबल ना हो तब तक वो एडिशन होके आपका फाइनली सिंगल बॉन्ड तक जा सकता, ठीक है. नेक्स्ट, ये हो गया क्लासिफिकेशन. क्लासिफिकेशन बेस्ड ऑन नंबर ऑफ हैलोजन्स सब्स्टिट्यूटेड. सेकंड क्लासिफिकेशन में चलते हैं. सेकंड क्लासिफिकेशन में आपका होगा, इसका शक्ल बनना चाहोगे, जरूरत नहीं है ना. डायहैलो आयरन का कैसे दिखेगा, बस दो हाइड्रोजन को सब्स्टिट्यूट करना है ना. आप इधर से कर सकते हो और दूसरा एक्स किधर से भी कर सकते हो. आप अगर साइड में लगा दिए, अगर दिखना चाहते हो लिख लेना, कोई बात नहीं, साइड में लगा सकते हो, पड़ोस में लगा सकते हो, या पड़ोस को छोड़ के पड़ोस का पड़ोस में लगा सकते हो, या तो पूरा ऑपोजिट में लगा सकते हो डाई में, है ना. तो डाई में फिर क्लासिफिकेशन आ जाता है, आपको आइडिया होगा. अगर पड़ोस में है दोनों तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, ऑर्थो. ऑर्थो, तो ऑर्थो सब्स्टिट्यूटेड बोलते हैं. यस, ऑर्थो सब्स्टिट्यूटेड अगर पड़ोस में लगे हुए हैं. अगर पड़ोस में नहीं लगा के थोड़ा दूर में लगाना चाहोगे तब भी कर सकते हो, दैट इज ऑल्सो पॉसिबल. वो क्या बन जाएगा आपका, मेटा हो जाएगा एक्स एंड यहाँ पर, ठीक है, मेटा सब्स्टिट्यूटेड. एंड पारा में क्या होता है, एग्जैक्ट ऑपोजिट, ऑपोजिट में होगा, ठीक है. दिस विल बी आर पारा सब्स्टिट्यूट. सो डाई वाला में हम लोग ऐसे यूज कर सकते हैं ऑर्थो मेटा पर, वो आपका मर्जी, आप कैसे करना चाहोगे. एंड इट डिपेंड्स ऑफ यू नो कि आप क्या क्या रिएजेंट ले रहे हो, है ना. आगे चल के देखेंगे इसके केमिकल रिएक्शंस में. सो ये हो गया आपका क्लासिफिकेशन पहला. दूसरा क्लासिफिकेशन, क्लासिफिकेशन नंबर 2, टाइप ऑफ बॉन्ड फॉर्म, है ना. टाइप ऑफ बॉन्ड फॉर्म मतलब यहां पर जनरली हम लोग क्या ले रहे हैं, जनरली सी के साथ ही तो कनेक्ट होगा एक्स,
बट ये जो सी होगा दैट शुड बी यहाँ पर इसके हिसाब से sp3। तो sp3 हाइब्रिडाइज्ड कार्बन के साथ थर्ड में लगाएंगे तो इसमें भी कुछ क्लासिफिकेशन है। sp3 हो सकता है ना, sp2 में भी लगा सकते हो है ना, बट देखेंगे आगे चल के उसका स्पेशल नेम्स है। इसमें क्या होगा जी, आप अगर sp3 हाइब्रिडाइज ले लिए, sp3 में फिर तीन प्रकार के आ जाएंगे, जैसे कि एग्जांपल प्राइमरी सेकेंडरी एंड टर्शियरी। तो प्राइमरी में क्या होता है, सी प्राइमरी से छोटा भी है ना, तो मान लो सी एस थ्री एक्स ऐसा है, सी एस थ्री सी एच टू एक्स, ठीक है, सी एच थ्री सी सी एस थ्री एच एक्स, और एक कंपाउंड सी एस थ्री सी, ऊपर में एक सी एस थ्री, नीचे में एक सी एस थ्री, और यहां पर एक्स, ठीक है। सो हम क्या करते हैं, सबसे सिंपलेस्ट फॉर्म में लेते हैं, X जो है डायरेक्टली सी एस थ्री के साथ कनेक्टेड है। सो इसको हम लोग जनरली कुछ रेंज में नहीं आते हैं, कुछ लाइक इसका कुछ नेम नहीं है स्पेसिफिकली, बट इसको हम लोग क्या बोलते हैं, मिथाइल हैलाइड बोलते हैं, है ना। मिथाइल हैलाइड क्यों बोलते हैं, इसका एक कॉमन नेम है जी, हेलो एल्केन्स का कॉमन नेम है ना, जैसे हम सबका नेम होता है ऑफिशियल नेम एंड घर में जो बोला जाता है, वैसे इन लोग का भी आईयूपीएसी नेम्स एंड कॉमन नेम्स होते हैं। आईयूपीएसी नेम्स आपका ऑफिशियल है एंड कॉमन नेम्स जो है आपके नॉर्मली आप बुला सकते हैं, कुछ रूल वगैरह नहीं होता है इसके लिए, ठीक है। सो मिथाइल हैलाइड जो है जनरली बनता है, कुछ पर्टिकुलर नेम नहीं है। यहाँ पर देखिए, अगर एक्स ऐसा कुछ कार्बन के साथ जुड़ा हुआ है जो कार्बन उल्टा एक कार्बन के साथ जुड़ा हुआ है, सो हम बात कर रहे हैं ये कार्बन का जहां पर एक्स जुड़ा हुआ है, एंड इट इज ओनली कनेक्टेड टू ओनली वन कार्बन, सो देयरफॉर दिस काइंड ऑफ कंपाउंड कैन बी रेफर्ड एज ए प्राइमरी हैलाइड, प्राइमरी अल्काइल हैलाइड, प्राइमरी अल्काइल हैलाइड, अल्काइल कुछ भी हो है ना, नाम नहीं दे रहे यहाँ पर, लेकिन नाम फिक्स्ड है मिथाइल है ना, साइड में कुछ कार्बन नहीं लगा हुआ। और इधर देखिए ये क्या होगा, ये जो है जहां पर एक्स लगा हुआ है कार्बन, दैट इज कनेक्टेड टू टू डिफरेंट कार्बन, सो दो जन को लगा है, इसको हम लोग बोलते हैं सेकेंडरी। प्राइमरी को वन डिग्री बोलते हैं, सेकेंडरी को टू डिग्री जैसे लिखते हैं, सो टू डिग्री अल्काइल हैलाइड। बस यहां पर आ जाइए, एक्स जो कार्बन के साथ जुड़ा हुआ है वो तीन जन के साथ जुड़ा हुआ, सो सबसे ज्यादा मैक्सिमम है ये, एंड दिस इज रिफर्ड इज योर थ्री डिग्री अल्काइल हैलाइड, ठीक है। सो प्राइमरी सेकेंडरी एंड टर्शियरी सबके सब आपका sp3 हाइब्रिडाइज्ड कार्बन से आप देख सकते हो, व्हाई, बिकॉज सबके सब देखिए आप सिंगल बॉन्ड्स हैं, हम जो डील कर रहे हैं ना चारों तरफ आपका सिंगल बॉन्ड्स हैं, sp3 sp3 जहां पर cx बॉन्ड लगा हुआ है सबके सब आपका sp3 ही है, सो टेंशन नहीं है, ठीक है। कभी कभी sp2 बीच में आ जाता है, देखेंगे उसका क्या होगा, उसका स्पेशल नाम क्या देंगे, कभी कभी एक आ जाता है। So, ये हो गया प्राइमरी सेकेंडरी एंड टर्शियरी, ठीक है। नेक्स्ट इसी में ही इसको ए लिख लीजिए, इसी में और कुछ बनेंगे, इसको हम लोग बोलते हैं एलाइलिक हैलाइड्स, एलाइलिक हैलाइड्स। बी सो हु आर एलाइलिक हैलाइड्स, एलाइलिक हैलाइड्स कैसे होते हैं ना, लाइक सी एक्सो सी एस पी थ्री वाला जहां पर एक्स लगा तो एस पी थ्री होगा, बट उसके पड़ोस वाला कार्बन जो है वो डबल बॉन्ड होगा, ठीक है। यहां पर मैं अगर ऐसे सी एच टू ले लिया और यहां पर एक्स कनेक्टेड है, सो दिस कार्बन आप देख सकते हो सारे के सारे सिंगल बॉन्ड्स हैं, सो दिस कार्बन इज एक्चुअली बिलोंगिंग टू एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन, है ना। तो sp3 हाइब्रिडाइजेशन में जो साइड में एक कार्बन बैठा हुआ है, इसमें एक डबल बॉन्ड आ गया, तो किसी भी कार्बन पर अगर एक डबल बॉन्ड आ जाता है तो उसको हम लोग क्या हाइब्रिडाइजेशन देते हैं, sp2, sp2। तो अगर पड़ोस वाला sp2 है ऐसा डबल बॉन्ड है तो उसको हम लोग बोलते हैं एलाइलिक हैलाइड्स, ठीक है, इसको हम लोग बोलते हैं एलाइलिक हैलाइड्स। बट यहां पर देखिए एक्चुअली मैं आपको बोला ना डबल बॉन्ड जनरली अनस्टेबल होता है, बट यहाँ पर आपको डबल बॉन्ड बनाए में कुछ ना कुछ स्टेबिलिटी का रीजन है, ठीक है, वो स्टेबिलिटी का रीजन आप सोचिएगा, अगर आ गया तो मुझे बताइएगा।
क्यों स्टेबल है आप मुझे सोच के बता सकते हो? ठीक है, और एक एग्जांपल आपको दे सकता हूँ सर, अगर वो अनस्टेबल है तो एक्स जाके वहां पर ले जाता, ऑब्वियसली ये तो होता, एक्स वहां पर जाके लग जाता जी। है ना, ये साइकिल जैसे दिख रहा है, साइक्लिक वाला है, बट अगेन ये भी इसको हम लोग एलाइलिक बोलेंगे, बिकॉज डबल बॉन्ड सिंगल बॉन्ड है ना, यहाँ पर आपका इधर क्या है sp3 एंड दिस इज योर sp2, ये हो गया एलाइलिक हैलाइड्स। सिमिलरली वी हैव बेंजाइलिक हैलाइड्स। बेंजाइलिक हैलाइड्स में क्या होता है, बेंजाइलिक हैलाइड्स में क्या होता है कि आपका एरोमेटिक रिंग आ जाता है बेंजाइलिक, है ना, इसमें आप क्या कर सकते हो ऐसे रिंग ले सकते हो, और ये रिंग के साइड में आपका लगा होगा CH2 और इसमें लगा होगा X। ठीक है, सो अगेन सेम लॉजिक है, बट यहाँ पर रिंग है, वहां पर स्ट्रेट चेन था। रिंग मतलब किस प्रकार का रिंग, आप ऐसे बोल सकते हो, रिंग बोलना से विषय नहीं रहेगा, एरोमेटिक बोल सकते हो। एरोमेटिक अगर जुड़ा होगा एंड दिस इज योर sp3 एंड दिस इज योर sp2, ठीक है, इसको हम लोग बोलेंगे बेंजाइलिक हैलाइड। अगेन ये बेंजाइलिक हैलाइड के अंदर प्राइमरी सेकेंडरी टर्शियरी आएगा बेस्ड ऑन दिस कार्बन जो आपने लिया है, ठीक है, उसका हम लोग टेंशन नहीं लेंगे, बट यहाँ पर तीन प्रकार का हो सकता है। ये किस प्रकार का है, प्राइमरी की सेकेंडरी की टर्शियरी खुद प्राइमरी बस, सो इट कैन बी ऑल्सो सेकेंडरी एंड टर्शियरी। ठीक है, ये हो गया आपका बेंजाइलिक हैलाइड्स। ठीक है, सब क्लासिफिकेशन है। ठीक है, नेक्स्ट अगर सीधा कहां पर जुड़ जाएगा, जहां पर आपका sp2 हाइब्रिडाइज्ड कार्बन है, सीधा वहीं से हम जुड़ जाएगा, मतलब यहां पर कुछ नहीं करेंगे हम लोग, बस ये कार्बन को हटा डालेंगे, बीच में जो sp3 था उसको हटा डालेंगे, तो हमारा वो बन जाएगा, क्या बन जाएगा वो, उसका नाम यहाँ पर लिखिए, कितना हो गया क्लासिफिकेशन सी तक गया, क्लासिफिकेशन डी। यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, सी sp2 hybridized carbon, C and X जहां पर, यहां पर जो है ना आपका sp2 hybridized carbon है, so sp2 hybridized carbon means what, बीच में CH3 को हटा डाल रहे हो, X कहां लगाओगे, सीधा यहां पर लगाओगे। ठीक है, देखो ये बन जा रहा है, अभी के लिए बन जा रहा है, बट अगेन इसमें प्रॉब्लम ये है कि रिपल्सन्स ज्यादा होते हैं। आपको पता है कि एक्स के ऊपर लोन पेयर्स हैं और इसके पड़ोस में एक पाई बॉन्ड है, तो पाई बॉन्ड एंड लोन पेयर्स, पाई बॉन्ड मतलब स्ट्रॉन्ग बॉन्ड नहीं है, वीक बॉन्ड है ना, और इसके ऊपर लोन पेयर्स हैं, तीन तीन लोन पेयर है, तो उनके बीच में रिपल्सन्स हो जाएगा, है ना, बनाने के लिए बना देते हैं बट ये ज्यादा देर एग्जिस्ट नहीं करता है, अनस्टेबल है। ठीक है, जैसे यहाँ पर ये जस्ट बोलते नहीं है कि दिस इज स्टेबल, बट दिस इज क्लासिफिकेशन, है ना, तो CSP2 एंड X, एंड इसका नाम हम लोग क्या देते हैं जी, इसका स्पेशल नेम है, ये भी है, और वहां पर जो हमने किया क्या था ना, बेंजीन के साथ, है ना, बेंजीन के साथ डाइट लगा देंगे आप। ठीक है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं यहां पर, विनाइलिक। ठीक है, और इसको हम लोग बोलते हैं एराइलिक, एरालिक। सो ये नेम्स आपको याद रखना पड़ेगा। तो यहाँ पर आप देखिए सीधा sp2 हाइब्रिडाइज्ड कार्बन के साथ लग गया, ये स्टेबल होता है जी, एरालिक जो है थोड़ा स्टेबल होता है ना, स्टेबल क्योंकि बेंजीन के ऊपर लगा हुआ है, बेंजीन खुद पहले से स्टेबल है ना, बेंजीन खुद पहले से रेजोनेंस के वजह से स्टेबल है, इसलिए थोड़ा स्टेबल होता है। आगे चल के डिस्कस करेंगे डिटेल में कौन स्टेबल है कौन स्टेबल नहीं है, बट इसको हम बोलते हैं एरालिक हैलाइड्स।
So this is vinylic and this is aryl. So this is the classification. आगे चलते हैं, क्लासिफिकेशन से ज्यादा कुछ नहीं, खाली जानना है कि सब एग्जिस्ट करते हैं. नेक्स्ट वी हैव नोमेनक्लेचर. नोमेनक्लेचर में आप सब एक्सपर्ट हो, थोड़ा जस्ट याद दिलाना है कि हमने क्या पढ़ा था, बस उसके बाद आप फटाफट कर लोगे. सो गिव द हेडिंग नोमेनक्लेचर. ठीक है, सो किसी भी कंपाउंड का नोमेनक्लेचर पढ़ने के पहले आपको एक चीज याद रखना चाहिए कि उसका कॉमन नेम क्या होता है, जनरल नेम क्या होता है ना. वो कंपाउंड का जनरल नेम हम क्या दे सकते हैं, है ना. तो वेरी सिंपल गाइस, किसी भी कंपाउंड जब नाम देते हो तो हमेशा आपको एक चीज याद रखना है कि उसका स्केलेटन क्या है, है ना, उसका स्केलेटन क्या है. तो स्केलेटन कैसे डिसाइड किया जाता है, आप सबको याद है स्केलेटन? लॉन्गेस्ट चेन. या स्केलेटन में क्या क्या होता है, कौन कौन से टर्म्स यूज करते हैं हम लोग? वी हैव रूट वर्ड. ठीक है, रूट वर्ड जो है दोनों साइड में कुछ कनेक्शंस होते हैं. रूट वर्ड का दोनों साइड में कुछ प्रीफिक्स होता है, कुछ सफिक्स होता है. बाद में जो आते हैं उसको सफिक्स बोला जाता है, पहले जो आता है उसको प्रीफिक्स बोलते हैं. प्री नाम से पता चल रहा है, प्री. सो प्रीफिक्स, सो प्रीफिक्स एंड सफिक्स. तो रूट वर्ड के साथ डायरेक्टली कनेक्टेड रहते हैं उसको हम लोग क्या बोलते हैं, प्राइमरी. वन डिग्री, सो वन डिग्री सफिक्स डायरेक्टली इस तरफ कनेक्टेड रहेगा बाद में, और वन डिग्री इधर भी कनेक्टेड रहेगा उसको हम लोग बोलेंगे प्रीफिक्स. तो ये हो गया. उसके बाद और एक लेयर होगा प्राइमरी के साइड में जिसको हम लोग बोलते हैं सेकेंडरी. तो सेकेंडरी सफिक्स, ठीक है, और इस तरह भी सामने से और एक रहेगा जिसको हम लोग बोलेंगे सेकेंडरी प्रीफिक्स. सो ये हो गया आपका स्केलेटन. तो आपके सामने कुछ भी कंपाउंड आ जाए, आप ये स्केलेटन अगर पहचान लिए अच्छा से और यहाँ पर क्या क्या रहेगा, तो सारे कंपाउंड्स का नेम आप दे सकते हो. ठीक है, तो रूट वर्ड, प्राइमरी सफिक्स, सेकेंडरी सफिक्स, प्राइमरी प्रीफिक्स, सेकेंडरी प्रीफिक्स. ठीक है, नाउ द पॉइंट इज रूट वर्ड जो है, रूट वर्ड क्या करेगा आपको बताएगा, नंबर ऑफ कार्बन प्रेजेंट इन द लॉन्गेस्ट चेन. लॉन्गेस्ट चेन आप जब चूज करते हो ना, तो उसमें सबसे बड़ा जो चेन है उसमें नंबर ऑफ कार्बन होंगे, उसको रूट वर्ड से डिसाइड किया जाता है. प्राइमरी सफिक्स आपको आइडिया देता है अबाउट द नेचर ऑफ बॉन्ड्स, अबाउट द नेचर ऑफ बॉन्ड्स किसमें, चेन में. अगर सिंगल बॉन्ड्स हैं सबके सब तो ए नहीं बोलेंगे, एक अगर डबल बॉन्ड आ गया तो ई एन ई हो जाएगा, मिनिमम एक अगर ट्रिपल बॉन्ड आ गया तो वाई एन ई हो जाएगा. वैसे सेकेंडरी सफिक्स, सेकेंडरी सफिक्स में क्या होता है, फंक्शनल ग्रुप, फंक्शनल ग्रुप के बारे में बताता है ये. ठीक है, वैसे प्राइमरी प्रीफिक्स ये आपको बताएगा कि ये आपका जो ले रहे हो ना रूट वर्ड, वो साइक्लिक फॉर्म में है कि नॉन साइक्लिक फॉर्म में है. अगर साइक्लिक फॉर्म में है तो यहाँ पे हमें यूज करना होता है साइक्लो, नहीं तो छोड़ देना होता है ज्यादा. सेकेंडरी प्रीफिक्स हमें बताता है कि क्या क्या सब्स्टिट्यूएंट्स लगे हुए हैं, क्योंकि हमेशा तो स्ट्रेट चेन नहीं होते हैं, स्ट्रेट चेन के साथ साथ साइड में कुछ सब्स्टिट्यूएंट्स लगे रहते हैं. तो वो बताएगा ये सब्स्टिट्यूएंट्स क्या क्या है. ठीक है, तो इतने में आपका पूरा स्ट्रक्चर का सारे डिटेल्स मिल जाएंगे. ठीक है, सो दिस इज अबाउट द स्केलेटन. तो हम जब अल्केन का बात करते हैं, अल्केन बोलते हैं, अल्केन मीन्स व्हाट, आपका अल्क बोल रहे हो, अल्क इज अ रूट वर्ड प्लस एनी, एनी मतलब आपका प्राइमरी सफिक्स. तो हम अल्केन जब यूज करते हैं तो वहां पे क्या होता है, आपका नेचर होता है बॉन्ड नेचर, सिंगल बॉन्ड अगर है तो एनी बोल दोगे, और नंबर ऑफ कार्बन होने पर जितना भी होता है रूट वर्ड वहां से डिसाइड किया जाता है. जैसे आपका अगर मान लो सिंगल एक ही कार्बन है तो अल्क की जगह में क्या यूज करेंगे, कार्बन है मिथ यूज करेंगे. ठीक है, और सिंगल बॉन्ड दिख रहे हैं तो ऑब्वियसली ए नहीं रहेगा, तो ऑब्वियसली इसका नाम मीथेन हो जाएगा, है ना. तो ये हमारा अल्केन्स के लिए, बट हमारा काम क्या है, हैलो अल्केन करना. तो हैलो अल्केन में क्या कर रहे हैं हम लोग, एक हैलोजन को हटा के एक सब्स्टिट्यूएंट लेके आ रहे हैं. तो सब्स्टिट्यूएंट जो है वो ऑब्वियसली दैट शुड बी केप्ट इन द प्लेस ऑफ सेकेंडरी प्रीफिक्स. तो सेकेंडरी प्रीफिक्स की जगह में रखना है. सेकेंडरी प्रीफिक्स कहां पर है, रूट वर्ड के सामने है. तो रूट वर्ड के सामने होने के वजह से तो हैलोजन जो आ रहा है उसका नाम ये अल्केन के सामने रखा जाता है, इसलिए उसका जनरल नेम भी क्या हो जाएगा, हैलो अल्केन. जो चक्र का नाम है वही आपका जनरल नेम भी हो जाएगा. व्हाई, बिकॉज आप क्या कर रहे हो, हैलोजन जो लेके आ रहे हो उसको जब सब्स्टिट्यूट करोगे तो सब्स्टिट्यूट की जगह रूट वर्ड के सामने होता है, इसलिए इसका जनरल नेम जो है वो आपका बन जाएगा
क्या हो जाएगा, मैं यहाँ पर लिखूंगा सब्सटेंट की जगह सेकेंडरी विक्स में लिखूंगा, क्या लिखूंगा हाइलोजन, जो भी लेके आओ, फ्लोरो फ्लोरिन लेके आओ तो फ्लोरो, क्लोरिन लेके आओ तो फ्लोरो, ब्रोमिन लेके आओ तो ब्रोमो, ऐसे. सो हैलो प्लस साइक्लिक हो तो साइक्लिक लिखोगे, नहीं तो नहीं रूट वर्ड, रूट वर्ड आपकी जगह में हाल करेगा एंड यहाँ पर एन रहेगा, फंक्शनल ग्रुप तो कोई एग्जिस्ट नहीं कर रहा होगा, ये सब जगह खाली है, तो ये दोनों बचा है, ये भी जगह खाली है प्राइमरी प्रीफिक्स, तो ये हो जाएगा हैलो प्लस आल्क प्लस एएनई. तो इसलिए इसका जनरल नेम जो है हैलो आल्केन, इसका जनरल नेम जो हो गया हैलो आल्केन, है ना. तो नाम जो है उसका चैप्टर से जुड़ा, तो स्पेसिफिकली ज्यादा मेहनत करने का दरकार नहीं है. चलो अभी शुरू करते हैं कुछ एग्जाम्पल्स से, एग्जाम्पल्स आपका टेक्स्ट बुक का पहले कंप्लीट करते हैं, उसके बाद थोड़ा जाएंगे ऊपर. सो नाम देते जाओ, नाम देते जाओ फटाफट. एग्जाम्पल वन, CH3, CH2, CH2, Br. क्या होगा? ब्रोमो प्रोपेन. सो आपको पता है हैलोजन की जगह में ब्रोमीन है, तो क्या होगा? ब्रोमो. और 1, 2, 3 नंबरिंग ऐसे किया जाता है, जहां पर सब्सटेंट लगा है वहां से शुरू किया जाता है. सो तीन कार्बन है, ऑब्वियसली प्रोप आएगा, रूट वर्ड एंड एनी प्रोपेन. मतलब पॉइंट इज, कुछ लोग बोलते हैं सर यहाँ पे वन मेंशन करना है, देखो वन मेंशन कर भी सकते हो, नहीं भी करने से चलेगा. Why? Because कुछ नंबर मेंशन नहीं है, तो बाय डिफॉल्ट समझ लेना कि वहां पर वन है. सो इट कैन बी ऑल्सो वन ब्रोमो प्रोपेन और इट कैन बी सिंपली ब्रोमो प्रोपेन. ठीक है, यस. सेकेंड, CH3, CH, CH3, Cl. क्या होगा? 2 क्लोरो प्रोपेन. तो यहाँ पर आपको नंबर मेंशन करना जरूरी है, बस आप क्लोरो प्रोपेन नहीं लिख सकते, बिकॉज वो बीच में है, तो यू नीड टू से दैट कि वो बीच में है, है ना. वो एंड पर कहीं होता तो मेंशन करने का दरकार नहीं होता. ठीक है, आपका क्या हो गया सब आपका IUPAC नेम्स. कॉमन नेम्स का क्या है ना, कुछ रूल्स वगैरह नहीं होते, सो कॉमन नेम्स का आपको याद रखना पड़ता है अलग से. बट इसमें तो आपको पता है कि दिस इज यू नो कॉमन नेम्स, अगर देखा जाए तो आपको एक चीज पता चलेगा. सर इसको सेकेंडरी क्लोरो प्रोपेन या ऐसा कुछ नहीं बोल सकते? सेकेंडरी क्लोरो प्रोपेन, देखो सेकेंडरी बोल दिया मीन्स व्हाट, तुमने कॉमन नेम का बात उठा दिया है कि नहीं, तो सेकेंडरी बोल दिया मतलब तुम कॉमन नेम का बात उठा दिया, तो इसलिए हम लोग यहाँ पर नाम वैसे नहीं ले सकते हैं. आधा कॉमन आधा IUPAC ऐसे तो नहीं कर सकते, रखेंगे तो पूरा IUPAC ना तो पूरा कॉमन. ठीक है, सो इसमें हम लोग सेकेंडरी, देखो सेकेंडरी इज ऑल्सो यू नो इट इज, हाँ सेकेंडरी बोल सकते हो कॉमन, बट ये सेकेंडरी भी नहीं होता है. क्या होगा जी, 11th क्लास में पढ़े थे कुछ याद है? ये क्या होता है, एक जब किसी भी चीज को जब आपने चेन से बाहर निकाल दिया, चेन से बाहर कर दिया है ना, पटले जब तीन होते हैं आपका, तीन कार्बन होते हैं उसमें से चेन से कुछ नीचे निकाल दिया सब्स्टिट्यूएंट को, जनरली आपको हम लोग क्या बोलते हैं, आइसोलेटेड बोलते हैं, क्योंकि चेन से सेपरेट हो गया, बिकॉज आइसोलेटेड हो गया ना, उसका नाम जनरली हम लोग आइसो से बोलते हैं, आइसो. ठीक है, सो दिस कैन बी कॉल्ड एज आइसो ऑल्सो, क्या बोलेंगे इसको, कॉमन नेम है, कॉमन है, IUPAC नहीं है. आइसो कितने कार्बन से है, तीन, सो प्रोपाइल बोला जाता है तीन कार्बन के लिए ना, आइसो प्रोपाइल क्लोराइड. मैं आपको जस्ट दिखाया कि इसका कॉमन नेम जो होता है कैसे होता है, अल्काइल हैलाइड होता है, अल्काइल हैलाइड, हैलोजन जो पहले रहता था वो बाद में होता है, तो अल्काइल हैलाइड जैसे बुलाया जाता है, तो इसलिए आइसो प्रोपाइल क्लोराइड. सो दिस इज योर कॉमन नेम CN. ठीक है, वैसे कम टू, धीरे धीरे बढ़ते जाएगा और क्या लेवल. थर्ड वन,
इसका नाम लीजिए सी एच थ्री सी एच टू सी एच सी एल सी एच थ्री क्या नाम होगा इसका कंपाउंड नंबर फोर सी एच थ्री होल थ्राइस सी एच टू बी आर फाइव सी एस थ्री होल थ्राइस सी बी आर सिक्स सिक्स सेवन फटाफट नाम देते जाइए सर वो पहले वाले में मोनो ब्रोमो भी लिख सकते थे क्या मोनो तुम जब सबस्ट्रेट में एक नाम मेंशन कर रहे हो तो बाय डिफॉल्ट वो मोनो हो जाएगा ना एक हैलोजन का नाम मेंशन जब करते हो यस सर तो अलग से दिखाने का दरकार नहीं है नेक्स्ट आईपीसी पर फोकस कीजिए ना कंपोनेंट ज्यादा जरूरत नहीं Come on, guys. Around 11 है. ओके फाइव मिनट्स लीजिए फाइव मिनट्स अगर अच्छा से बना दीजिए एक भी गलत नहीं ट्राई करो हो गया। तो अभी से ना ये आपको पता चलेगा कि आप लोग का मतलब कहाँ रुक गया है कहाँ तक आप पढ़े हो अच्छा से क्लास कहाँ कहाँ पर आपका प्रॉब्लम्स हो रहे हैं उसके हिसाब से ना इवनिंग क्लास में जो हम एंट्रेंस के लिए पढ़ेंगे ज्यादा फोकस कर सकते हैं अगर आईयूपीएस से नहीं हो रहा तो समझ जाओ कि आईयूपीएस में प्रॉब्लम है अगर मैं कुछ केमिकल देख लूंगा मैं बता रहा हूँ उसमें प्रॉब्लम आया तो समझ आओ कि उसमें प्रॉब्लम है सो यू नीड टू एनालाइज योरसेल्फ कि कहाँ कहाँ पर आपको उसके हिसाब से आगे
सो दिस विल हेल्प अस कि इसलिए मैंने जानबूझ के 11th एंड 12th को मैं पैरेलल कर लिया दोनों साइड. सो कुछ प्रॉब्लम हो रहा है तुम इवनिंग के पास सब में ओके गाइस शुरू कर देते हैं ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे. और किसी का नहीं हुआ है? हो गया सर. जिस का हो गया हाथ उठा सकते हो पूरे में पता चलेगा कितना अकॉर्डिंग टू प्रोसीड. अपना वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन एट नाइन और थोड़ा लो टाइम 2 मिनट्स मोर मैक्स ट्राई करो जितना हो पा रहे. ओके गाइस लेट्स बिगिन डिस्कशन. देखिए आपको जो ऐसे ब्रैकेट में दिया जाता है इसका मतलब क्या है कि वो चेन का बिलोंग नहीं करता है ना. चेन के बीच में कभी हैलोजन हो ही नहीं सकता है. सो ऑब्वियसली चेन का ऊपर या तो चेन के नीचे होगा है ना. तो इसलिए उसको ब्रैकेट में लिखा जाता है. सो ये क्या होगा CH3 CH2 CH CH को बिलोंग करता है बिकॉज CH3 का 4 बॉन्ड है साइड में तो 3 बन चुका है. तो C का जो और एक्स्ट्रा बॉन्ड है वो इसके साथ होगा क्लोरीन के साथ नहीं होगा. सो इसलिए Cl जो ब्रैकेट में रखा गया है CH का है समझना है आपको अच्छा से है ना. बेसिक है कार्बन का 4 ही बॉन्ड बन सकते हैं. ये हो गया आपका स्ट्रक्चर. तो वंस आपने ऐसे बना दिया तो आपको आइडिया आ जाएगा सिंपली कि नंबरिंग कहां से करते हैं. फ्रॉम दैट साइड हैविंग राइट साइड से करेंगे जैसे लेस नंबर है ना. लेस नंबर आना चाहिए. तो हैलोजन जो है आपका लेस नंबर इधर से 2 आ रहा है. आप इधर से नंबरिंग करते तो क्या होता 1 2 3 होता. सो ये नंबरिंग सही होगा इसलिए इसके हिसाब से क्या होगा 2-chloro-butane हो गया. नेक्स्ट इधर आ जाओ है ना. CH3 होल थ्राइस और बीच में दिया हुआ है कार्बन. सो कार्बन का बेचारा हाइड्रोजन दिख ही नहीं रहा है. मतलब कार्बन का चारों चार बॉन्ड बन चुका है हाइड्रोजन की जगह. तो अभी इसको ऐसे समझेंगे कि कार्बन के साथ ये बीच का कार्बन के साथ ये वाला कार्बन के साथ 3-3 CH3 जुड़ा हुआ है. कैसे जुड़ेंगे ये साइड में एक CH3 ऊपर एक CH3 नीचे एक CH3 और इधर से देखेंगे तो CH2
बी आर, ठीक है। सो नंबरिंग कैसे किया जाए इसमें? नंबरिंग करना कहाँ से शुरू करें? राइट से करेंगे सर। राइट से करेंगे, राइट से करें। हैलोजन, हैलोजन कनेक्टेड है यहाँ पर। सो वन टू, वन टू आने के बाद ऊपर जा सकते हो, नीचे आ सकते हो, इधर भी आ सकते हो। कैसे भी जाओ, आपको लॉन्गेस्ट चेन में कितने कार्बन होंगे? तीन हो रहे हैं। तो लॉन्गेस्ट चेन में जैसे भी जाओ तीन कार्बन हो रहे, तो मैं इसलिए सीधा वाला चूज कर दिया। आप ऐसे भी जा सकते हो, सेम आंसर आएगा, टेंशन नहीं है। सो आप ऐसे जाके ऊपर जा सकते थे, नीचे भी जा सकते थे, बट मैं ऐसे ले लिया, तो क्या होगा अभी? वन ब्रोमो टू ऑर्डर, वन ब्रोमो टू कॉमा टू डाइमिथाइल, डाइमिथाइल। हाँ, तो अभी देखो क्या है। सेकंड पे दो दो ब्रांचेस हैं, सो सेम ब्रांचेस हैं वो भी, इसलिए हम इसको क्या कर सकते हैं, टू कमा टू दो बार है, इसलिए टू कमा टू डाइमिथाइल। इसको क्या बोलते हैं? मिथाइल बोलते हैं सीएसपी को। देखिए मीथेन से कर रहे हो, है ना, ये मीथेन है ना। आपका जो अल्केन होगा उसमें से आप क्या करते हो, अगर हाइड्रोजन रिमूव करोगे तो बनेगा आपका अल्काइल, अल्काइल, ठीक है। सो मीथेन से कर रहे हो तो क्या मिलेगा, जो सीएसपी बनेगा वो क्या मिलेगा? मिथाइल। सो इसलिए इसका नाम मिथाइल होगा, नॉट इथाइल। सो मिथाइल, सो टू कमा टू डाइमिथाइल। तो इसको क्या करना है आपको, ये सारे के सारे सब्स्टिट्यूएंट्स हैं, इसको अरेंज करना है बिफोर द रूट वर्ड, है ना। तो यहाँ पर रूट वर्ड क्या है? तीन कार्बन, प्रोप। तो प्रोप एंड सिंगल बॉन्ड दिख रहे हैं, एनी। रूट वर्ड को सामने अरेंज करो। सामने जब अरेंज करते हो तो हमेशा क्या करना चाहिए, यू नीड टू यूज अल्फाबेटिकल ऑर्डर। अल्फाबेटिकल ऑर्डर के हिसाब से, है ना, हम किस किस को देखेंगे? बी को देखेंगे, डायमिथाइल में डी को नहीं देखेंगे, किसको देखेंगे? एम को, एम को। यस, सो बी एंड एम को कंपेयर किया जाता है। तो ये सफिक्स जो यूज होता है ना, उसमें हम लोग कभी भी नहीं लेते हैं उसको। सो उस लॉजिक के हिसाब से देखेंगे तो बी ऐसे ही पहले होता है, सो इसलिए हो जाएगा वन ब्रोमो पहले आएगा, ठीक है। उसके बाद आएगा आपका टू कमा टू डाइमिथाइल प्रोपेन। इधर आ जाओ, ये तो बना सकते हो ना, सिमिलर नियो बोलते हैं क्या? हाँ सर। हाँ, इसको नियो बोलेंगे जी, कॉमन नेम में नियो आएगा। नियो किसको बोलते हैं? जब आपके पास पांच कार्बन होंगे इस लॉजिक में, ये फॉर्मेट में, तो इसका नाम स्पेसिफिकली नियो होता है, ठीक है। सो कॉमन नेम में आएगा, नॉट इन आईपीएससी, कॉमन नेम में इसको, ये पार्ट को नियो बोला जाता है, ठीक है। यस, तो फिफ्थ वाला नहीं बना रहा हूँ, सिक्स वाले में आ जाओ। सिक्स का क्या होगा जी? नंबरिंग कहाँ से करोगे? डबल बॉन्ड से। बॉन्ड से सर। तो ये क्या होगा? वन क्लोरो, वन क्लोरो इथीन। वन को मेंशन नहीं करने पर भी चलेगा, है ना। तो यहाँ पर कुछ लोग बोलेंगे सर यहाँ पर तो अल्किन बन गया, बन जाएगा, मैंने आपको बोला ना स्टेबिलिटी मैटर करता है, है ना। स्टेबिलिटी आगे देखेंगे केमिकल प्रॉपर्टीज में, अल्किन बनता है लेकिन स्टेबिलिटी कम है। इधर आ जाओ, वन क्लोरो टू मिथाइल, वन क्लोरो टू मिथाइल बेंजीन। तो यहाँ पर आपने वन दिया और यहाँ पर टू दिया, उल्टा नहीं दे सकते हैं क्या? अल्फाबेटिकल ऑर्डर सर, अल्फाबेटिकल ऑर्डर प्रायोरिटी ऑर्डर सर, प्रायोरिटी ऑर्डर, प्रायोरिटी ऑर्डर। प्रायोरिटी ऑर्डर कैसे लिखा जाता है? अगर प्रायोरिटी ऑर्डर है या तो अल्फाबेटिकल ऑर्डर है, आपका लॉजिक बताओ कैसे लेंगे सर? अल्फाबेटिकली सी पहले आता है, एम बाद में, तो सी को वन दे। अच्छा, अल्फाबेटिकली कहाँ देखते हैं? लगाने के टाइम में कि रिंग में? लगाने के टाइम में, जब लगाते हैं तो यहाँ पर तो अल्फाबेट देखते हैं ऐसे। फंक्शनल ग्रुप को पहले प्रेफरेंस दे है ना नंबरिंग के टाइम में? किसका, किसका? फंक्शनल ग्रुप को पहले प्रेफरेंस देते हैं नंबरिंग के टाइम, बट यहाँ पे कोई है क्या फंक्शनल ग्रुप? सीएल इज व्हाट, ए सब्स्टिट्यूएंट ना,
Cl is a substituent. Functional group होता तो हम लोग ऐसे आग बंद करके लिख देते. OH होता तो उसको ज्यादा substituent priority है वो जो. So ये भी substituent है और ये भी substituent है. ठीक है. तो सर alphabetical order देखेंगे इसे. हाँ, जब दोनों के दोनों substituents होते हैं तो alphabetical order देखते हैं. Again on a condition, इसमें आपका क्या लगा रहना चाहिए? आपका दो सब्स्टिट्यूएंट लगा रहना चाहिए रिंग के ऊपर, तब जाके आप क्या करते हो अल्फाबेटिकल ऑर्डर देखते हो. अगर दो से ज्यादा लगा रहता है तो, तीन लगा रहते तो अल्फाबेटिकल ऑर्डर देखेंगे. नंबर देते सर, नंबर हाँ, लोएस्ट नंबर रूल देखते हैं. ठीक है. सो रिंग के ऊपर जब दो सब्स्टिट्यूएंट लगा रहेंगे तो अल्फाबेटिकल ऑर्डर देखा जाएगा. उस लॉजिक के हिसाब से Cl पहले आएगा, C क्लोरीन क्लोरो एंड ए मिथाइल. उस लॉजिक के हिसाब से इसको हम लिख सकते हैं 1 क्लोरो, फिर क्या 2 मिथाइल बेंजीन, या तो और क्या लिख सकते हैं. मिथाइल बेंजीन को आपको पता है ना, टोल्विन. सो 1 क्लोरो, 1 क्लोरो मेंशन करने का दरकार भी नहीं होता है तब. आप ऐसे बोल सकते हो क्लोरो टोल्विन. टोल्विन इज बोथ कॉमन ऑल्सो एंड आईयूपीएसी ऑल्सो, है ना. सो टोल्विन को, इसको भी हम लोग आईयूपीएसी मानेंगे. बोथ आर करेक्ट. नेक्स्ट इधर आ जाओ. क्या करें इधर, लॉन्गेस्ट चेन किसको मानेंगे. यहाँ पर देखिए रिंग के अंदर 6 कार्बन है और रिंग के बाहर में 1 कार्बन जिसमें सीएल लगा रहता है. तो यहाँ पर आपको दो चीज दिखाई दे रहा है. क्या दिखाई दे रहा है, एक एक एरोमेटिक रिंग और एक एलिफेटिक. ये एलिफेटिक पार्ट है और ये एरोमेटिक पार्ट है ना. सो जब दोनों आ गए हैं तो हमें पेरेंट चेन पहले चूज करना है. एक आपका होगा पेरेंट चेन और एक आपका होगा सब्स्टिट्यूएंट. अगर ये पेरेंट चेन हो गया रिंग तो ये पूरा के पूरा सब्सटेंट हो जाएगा. अगर ये CH2 का पेरेंट चेन होगा तो बेंजीन आपका सब्सटेंट होगा. तो ये पेरेंट होगा तो वो सब्सटेंट, ये पेरेंट होगा तो साइडलो सब्सटेंट, है ना. तो अभी हमें चूज करना है कि एलिफेटिक चेन को पेरेंट चेन बनाना है कि एरोमेटिक चेन को पेरेंट चेन बनाना है ना. सो क्या करेंगे, हमें कैसे हेल्प होगा. अगर मान लो यहाँ पर यह हाइड्रोजन नहीं होता, ठीक है, खाली क्या होता आपका एलिफेटिक, एक ही कार्बन होता. तो हम क्या करते हैं, यहाँ पर क्या करते हैं, हम लोग नंबर ऑफ कार्बन देखते. हाँ, नंबर ऑफ कार्बन देते हैं. नंबर ऑफ कार्बन के हिसाब से देखेंगे तो रिंग के अंदर 6 कार्बन है तो ये आपका पेरेंट चेन हो जाएगा और ये आपका क्या हो जाएगा, साइड चेन. अगर यहाँ पर क्लोरीन नहीं होता तो यहाँ पर CH3 होता तो उसको हम लोग क्या नाम देते, मिथाइल बेंजीन नाम देते, है ना. ये CH3 हो जाता ना. हाँ सर. तो क्या होता, मिथाइल बेंजीन नाम देते. हाँ, बट अभी देखो इसके साइड में एक बैठा हुआ है सब्स्टिट्यूएंट. सो जब साइड में कोई ना कोई सब्स्टिट्यूएंट आ जाए, कोई ना कोई फंक्शनल ग्रुप आ जाए, है ना, वो एक कार्बन होने पर भी हम उसको पेरेंट चेन मानते हैं. अगर इसके साइड में कोई सब्स्टिट्यूएंट आ जाए या साइड में कोई आपका फंक्शनल ग्रुप आ जाए तो इसका पावर बढ़ जाएगा, है ना. इसका हाँ, या मल्टीपल बॉन्ड भी आ जाए तो अभी चलेगा. ठीक है, तो मैं एक कार्बन का बात कर रहा था इसलिए उसको मेंशन नहीं किया. सो अगर लंबा चेन है, मानो यहाँ पर साइड में 3 चेन है, तीन कार्बन का चेन है, 3 कार्बन में से अगर डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड आ गया तब भी उसको हम ज्यादा प्रेफरेंस दे सकते हैं. तो उस लॉजिक के हिसाब से क्या होगा, ये आपका पेरेंट चेन बनेगा, ये आपका पेरेंट चेन बनेगा और ये आपका जो बड़ा सा बेंजीन है वो सब्स्टिट्यूएंट जैसे बिहेव करेगा. और एक रूल था ना, हम लोग को ट्राई करना है कि सब मिनिमम सब्स्टिट्यूएंट्स हो. मिनिमम, अरे भाई इसमें तो एक ही सब्स्टिट्यूएंट है ना. बेंजीन को अगर पेरेंट चेन लेंगे तो उसमें एक सब्स्टिट्यूएंट, अगर CH2 को लेंगे तो दो सब्स्टिट्यूएंट होगा, Cl और बेंजीन. मिनिमम सब्स्टिट्यूएंट का भी रूल नहीं था, मैक्सिमम सब्स्टिट्यूएंट था. ठीक है, वो भी स्ट्रेट चेन में लेते हैं, मैक्सिमम था. चलो यहाँ पर क्या हो जाएगा जी, पेरेंट चेन अगर एक कार्बन होगा तो क्या होगा, पहले पेरेंट तो बताओ, पेरेंट कौन है,
मीथेन मीथेन ठीक है। और इसमें दोनों सब्सटेंस लगे हुए हैं क्या क्या सीएल मतलब क्लोरो क्लोरो एक लगा है और बेंजीन बेंजीन जो क्या फिनाइल तो इसको फिर कैसे अरेंज करोगे दोनों सब्सटेंस हैं लिखने के टाइम में अल्फाबेटिकली तो सी पहले आएगा तो क्या होगा क्लोरो उसके बाद आएगा फिनाइल उसके बाद क्या आएगा मीथेन ठीक है। नेक्स्ट इधर आ जाओ कार्बन टेट्राक्लोराइड कार्बन टेट्राक्लोराइड है ना ऐसे बोल सकते हो कार्बन टेट्राक्लोराइड कॉमन टेट्राक्लोरोमीथेन टेट्राक्लोरोमीथेन हैलो अल्किन ये फॉर्मेट में रहना चाहिए टेट्राक्लोरो चार कार्बन आई मीन एक कार्बन का है ना तो रूट वर्ड मिथ सबके सब सिंगल बॉन्ड्स हैं तो ए नहीं सो टेट्राक्लोरोमीथेन ठीक है। और इसमें आ जाओ 1.1 डाइक्लोरोमीथेन डाइक्लोरोमीथेन ठीक है। एक स्पेशल टाइप ऑफ क्या होता है ना डायहैलाइड है ना इसको कॉमन नेम भी कभी कभी पूछ लेते हैं ये कौन सा कैटेगरी में आएगा दो प्रकार के डायहैलाइड्स होते हैं एक होता है जेमिनल और एक होता है विसिनल। सो जेमिनल डायहैलाइड्स कौन होते हैं जो एक ही कार्बन पर दो हैलोजन लग जाते हैं है ना तो दिस इज कैटेगरी ऑफ दिस कम्स अंडर कैटेगरी ऑफ जेमिनल डायहैलाइड शॉर्टकट में जेम बोलते हैं। सो जेमिनल डायहैलाइड एंड इसका कॉमन नेम क्या होता है इथिलीडीन इथिलीडीन क्लोराइड कॉमन नेम भी मेंशन कर देना क्योंकि इसके ऊपर कॉमन नेम के ऊपर भी क्वेश्चन आते हैं। और ये देखिए क्या होगा दो हैलोजन लगे हुए हैं लेकिन साइड साइड पे लगे हुए हैं सो इसलिए इसका नाम होगा जेमिनल डायहैलाइड सॉरी विसिनल डायहैलाइड विसिनल डायहैलाइड एंड ये आईयूपीएसी क्या होगा इसका 1.2 डाइक्लोरोमीथेन 1 and 2 साइड साइड पे लगे हुए ठीक है। और इसका कॉमन नेम क्या होता है इथिलीन क्लोराइड इथिलीन क्लोराइड सी हो गए आपके में इथिलीन डाइक्लोराइड होता है सॉरी बस यहां पर खाली क्लोराइड है यहां पर डाइक्लोराइड ठीक है। सो दीज आर द कॉमन नेम्स जो कि आपको याद रखना है इसके लिए एंड दिस दे कम अंडर द कैटेगरी ऑफ जेमिनल एंड विसिनल हो गया आईयूपीएससी। इसमें किसी को कुछ डाउट है सर नंबर 8 और एक बार बताइए नंबर 8 देखिए ये जो क्वेश्चन है इसमें आपको दो चीज दिखाई दे रहा है क्या दीजिए एक एलिफेटिक चेन जो कि सिंगल बॉन्ड वाला चेन वाला एलिफेटिक रिंग नहीं है और एक रिंग जिसको हम लोग बोलते हैं एरोमेटिक। सो हमारे पास दो रास्ता है कि इसको पेरेंट चेन बना के इसको बेंजीन को सब्स्टिट्यूएंट बना डाले या बेंजीन को पेरेंट चेन बना के इसको सब्स्टिट्यूएंट बना डाले वी हैव टू ऑप्शंस। इसको पेरेंट चेन मानेंगे तो ये ऑब्वियसली ब्रांच हो जाएगा इसको पेरेंट चेन मानेंगे तो साइड वाला को ये रिंग आपका ब्रांच हो जाएगा। तो ये जब कंपेयर करते हैं हम क्या करते हैं पेरेंट चेन को देखते हैं पेरेंट चेन में जब देखोगे इसमें अगर एक कार्बन दिख रहा है आई मीन नंबर ऑफ कार्बन देखेंगे नंबर ऑफ कार्बन जब देखेंगे तो जनरली इसमें अगर एक ही कार्बन है या एक से ज्यादा कार्बन है जो भी है इससे अगर कम होगा जनरली पेरेंट चेन कैसे माना जाता है जिसमें ज्यादा नंबर ऑफ कार्बन हो। तो यहाँ पर देखो एक ही कार्बन है और यहाँ पर 6 कार्बन है तो लॉजिकली देखा जाए तो क्या होगा हम बेंजीन को पेरेंट चेन मानना चाहिए क्योंकि इसमें 6 कार्बन है और इसमें एक ही कार्बन है तो इसमें हम लोग सब्स्टिट्यूएंट मानना चाहिए लॉजिकली ये हमारा रूल है क्योंकि पेरेंट चेन हम लोग पहले से पढ़ के रखा है जिसमें ज्यादा नंबर ऑफ कार्बन होते हैं दैट विल बी आवर पेरेंट चेन। तो इसमें 6 कार्बन है इसमें 1 कार्बन है तो ऑब्वियसली लॉजिकली देखा जाए तो 6 वाला आपका पेरेंट चेन होना चाहिए और ये पूरा के पूरा आपका सब्स्टिट्यूएंट होना चाहिए। लेकिन कंडीशन ये है
अगर ये नंबर ऑफ कार्बन कम होने पर भी, छह से कम है, बहुत कम है, एक ही कार्बन है और ये छह कार्बन है, कम होने पर भी अगर साइड में अगर कोई भी सब्स्टिट्यूएंट लग जाए, या आपको कभी फंक्शनल ग्रुप लग गया, या तो आपका मल्टीपल बॉन्ड्स लग गए, किसके साइड में, इसमें, है ना, अगर इसमें छोटा होने पर भी, नंबर ऑफ कार्बन छोटा होने पर भी अगर ये कुछ भी तीनों में से कोई लग गया, तो इसको हम लोग ज्यादा प्रेफरेंस देके इसको पेरेंट चेन मान जाते हैं, इसको ज्यादा प्रेफरेंस देके इसको पेरेंट चेन मान जाते हैं। कंडीशन याद रखिए, आपका डबल बॉन्ड मल्टीपल बॉन्ड होना चाहिए, या तो फंक्शनल ग्रुप होना चाहिए, या तो सब्स्टिट्यूएंट होना चाहिए, है ना। तो तीनों में से अगर कोई भी आ गया, नंबर ऑफ कार्बन कम है, स्टिल दिस विल बी कंसिडर्ड एज अ पेरेंट चेन एंड दिस विल बी बिहेविंग एज अ सब्स्टिट्यूएंट। तो अगर ये सब्स्टिट्यूट हो जाएगा बेंजीन, तो उसका नाम फिनाइल बोलते हैं, इसलिए फिनाइल नाम दे दिया इसका। एंड ये अगर आपका पेरेंट चेन है, एक ही कार्बन है, पेरेंट चेन एक ही कार्बन में, रूट बॉन्ड मिथ होगा, तो इसने हमने मिथ लिखा। और सिंगल बॉन्ड्स लिख रहे हैं ये चेन पे, सबके सब सिंगल बॉन्ड्स है, देखो कार्बन जो है सारे के सारे सिंगल बॉन्ड बनाकर बैठा है, दो हाइड्रोजन के साथ सिंगल बॉन्ड, क्लोरीन के साथ भी सिंगल बॉन्ड, और बेंजीन के साथ भी सिंगल बॉन्ड, इसलिए यहाँ पर हमने रूट वर्ड ए नहीं डाल दिया। फिर आप देख सकते हो यहाँ पर, क्या देख सकते हो कि ये एक सब्स्टिट्यूएंट जैसे बिहेव कर रहा है, ये पेरेंट चेन हो गया बॉक्स, ये सर्कल एक आपका सब्स्टिट्यूएंट है सीएल, और ये आपका पूरा एक सब्स्टिट्यूएंट है। तो दो सब्स्टिट्यूएंट का नाम लिख दिया हमने, क्लोरो एक सब्स्टिट्यूएंट है, फिनाइल एक सब्स्टिट्यूएंट है। दोनों हम लोग जब अल्फाबेटिकली अरेंज करेंगे तो सी पहले आएगा, इसलिए हमने सी को पहले लिख दिया, क्लोरो फिनाइल। ठीक है, सो ये जो है कंडीशन आपको थोड़ा याद रखना है, बस आपके लिए होमवर्क है। एग्जाम्पल 10.1, 10.2, ठीक है, इंटेक्स्ट क्वेश्चन 10.1, ये तीन आपका होमवर्क है, घर पे कर ले। नेक्स्ट, नेचर ऑफ कार्बन हैलोजन बॉन्ड, इसके ऊपर डिस्कशन करते हैं। नेचर ऑफ कार्बन हैलोजन बॉन्ड, तो सारे चैप्टर्स में ना पहले आप आईयूपीएसी रहता है, पैटर्न फॉलो होता है, आईयूपीएसी पहले क्लासिफिकेशन, देन आईयूपीएसी, देन यू नो नेचर, है ना, किस प्रकार का नेचर है। नेचर क्यों डिस्कस करते हैं, क्योंकि कुछ लोग अपने जीवन में बहुत अच्छा काम करते हैं, कुछ लोग खराब काम करते हैं, है ना, अपना नेचर के हिसाब से। वैसे इसका नेचर के हिसाब से क्या करता है, अपना अपना रिएक्शन पता चलता है, किसके साथ रिएक्ट करेगा, क्या करेगा, एवरीथिंग, ये डिटेल सब पता चलता है, इसलिए हम नेचर के बारे में पढ़ते हैं। सो नेचर, फिजिकल प्रॉपर्टीज, केमिकल प्रॉपर्टीज, सबसे ज्यादा पार्ट होता है, बड़ा पार्ट होता है केमिकल प्रॉपर्टीज, क्योंकि वो दूसरे के साथ जो रिएक्शन करता है उसे हमें ऑब्जर्व करना है। एंड लास्ट में आपका होता है यूजेस। सो दिस इज अ पैटर्न ऑफ एवरी ऑर्गेनिक चैप्टर विल फाइंड इन एनसीईआरटी, है ना। तो पूरा आप वंस आप ऐसे बैठ जाओगे ना, चार चैप्टर खत्म हो गए ना, एक जगह बैठ जाओगे आप सोचना शुरू करोगे, हाँ ये नेक्स्ट ईयर नेक्स्ट ईयर नेक्स्ट ईयर ऐसा करोगे ना, तो चारों के चारों चैप्टर का पिक्चर आपके मन में आ जाएगा। इफ यू हैव स्टडीड नाइसली तो पूरा के पूरा रिवीजन बैठे बैठे कर सकते हैं, क्योंकि आपका पैटर्न पता है एंड उसका अगर केमिकल रिएक्शन फिजिकल प्रॉपर्टीज अच्छे से देख लिए सब हो जाएगा। ओके, नाउ कमिंग टू द नेक्स्ट टॉपिक, नेचर ऑफ कार्बन हैलोजन बॉन्ड। सो गिव द हेडिंग, नेचर ऑफ कार्बन हैलोजन बॉन्ड, सी एक्स, एक्स मतलब आपका हैलोजन है और सी मतलब आपका कार्बन है, मतलब पॉइंट इज कर क्या रहा है यहां पर, है ना, किस प्रकार का नेचर बना के बैठा है। हाँ, तो आपको ये पता है कि C एंड X में से इलेक्ट्रोनेगेटिविटी किसका ज्यादा है, X का। तो वो क्या करेगा, कार्बन के इलेक्ट्रॉन को अपने की तरफ खींचेगा। जब कार्बन के इलेक्ट्रॉन अपने की तरफ खींचेगा, पूरा तो नहीं ले सकता है, अट्रैक्ट कर रहा है, इसके ऊपर पार्शियल नेगेटिव चार्ज और इसके ऊपर पार्शियल पॉजिटिव चार्ज। सो वंस ये कार्बन के ऊपर पार्शियल पॉजिटिव चार्ज क्रिएट हो जा रहा है, तो क्या होगा, हम देखेंगे कि ये जो है दिस इज नाउ गेटिंग एक्सपोज्ड, है ना। तो अगर न्यूट्रल होता है ना तो टेंशन नहीं है, अगर कोई चार्ज आ गया, है ना, उसके आसपास में, है ना, उसका ऑपोजिट चार्ज अगर घूम रहा होगा तो ऑब्वियसली दैट ऑपोजिट चार्ज विल गेट अट्रैक्टेड टू दिस कार्बन। तो यहां पर देखिए ये सी के चार्ज डेल्टा प्लस बन गया है, तो ऑब्वियसली किसको अट्रैक्ट करेगा, नेगेटिव चार्ज को अट्रैक्ट करेगा, फैक्ट है। सो नेगेटिव चार्ज को अट्रैक्ट करने का रीजन एक्स का डेल्टा माइनस है ना। तो नेगेटिव चार्ज जो अट्रैक्ट करेगा, वो नेगेटिव चार्ज वाला स्पीसीज जो कार्बन के ऊपर आके अट्रैक्ट करने के लिए, है ना, अटैक करने के लिए आएगा, दैट कैन बी कॉल्ड एज ए न्यूक्लियोफाइल, है ना। हमने 11th क्लास में पढ़ा था न्यूक्लियोफाइल्स, न्यूक्लियोफाइल्स आर दो स्पीसीज विच ट्राई टू व्हाट, विच ट्राई टू क्या करना चाहते हैं,
डोनेट इलेक्ट्रॉन है ना, विच ट्राई टू डोनेट इलेक्ट्रॉन. डोनेट इलेक्ट्रॉन किसको इलेक्ट्रॉन देना चाहेंगे, जिसके पास इलेक्ट्रॉन कम है उसको देना चाहेंगे. तो यहां पर देखिए एनयू का पहले से चार्ज वन माइनस होता है. हाँ कुछ कुछ आपका न्यूट्रल न्यूक्लियोफाइल्स भी हैं, है ना, याद है आपको, कुछ कुछ न्यूट्रल न्यूक्लियोफाइल्स भी हैं, कुछ कुछ चार्ज न्यूक्लियोफाइल्स भी हैं. तो चार्ज न्यूक्लियोफाइल्स क्या होते हैं, ज्यादा रिएक्टिव होते हैं कंपेयर टू न्यूट्रल न्यूक्लियोफाइल्स, है ना. न्यूट्रल जो है कभी कभी देना चाहते हैं, जैसे कि एग्जाम्पल डिस्कस करेंगे न्यूक्लियोफाइल्स. पहले ये देख लीजिए, नेगेटिव चार्ज जो है आपका न्यूक्लियोफाइल है. न्यूक्लियोफाइल इज दैट स्पीसीज व्हिच लाइक्स टू डोनेट इलेक्ट्रॉन, व्हिच डोनेट्स इलेक्ट्रॉन्स टू वेयर, कहां देता है, टू टू दिस प्लेस, है ना. ये प्लेस हम लोग क्या बोलेंगे, इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर. क्या बोलेंगे, इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर. ऐसे क्यों बोलते हैं जी, इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर क्यों बोलते हैं, बिकॉज उसके ऊपर चार्ज प्लस आ गया, प्लस है ना. इलेक्ट्रोफाइल, इलेक्ट्रोफाइल मींस व्हाट, इलेक्ट्रॉन लविंग स्पीशीज, इलेक्ट्रॉन लविंग प्लेस, है ना. तो ये जगह ऐसे बन गया कि इलेक्ट्रॉन लविंग प्लेस बन गया. क्यों बन गया, क्योंकि उसके पास इलेक्ट्रॉन कम हो गया. क्यों कम हो गया, क्योंकि एक्स ने खींच लिया है. सो दिस प्लेस इज कॉल्ड एज इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर. तो न्यूक्लियोफाइल जाके अटैक करने के लिए हमेशा देखेगा. नाउ कमिंग टू दिस न्यूक्लियोफाइल्स, न्यूक्लियोफाइल्स आर ऑफ टू टाइप्स. वन इज दे आर नेगेटिवली चार्ज, जैसे हमने देखा है हैलोजन्स में, है ना. ये आपका आई माइनस, बी आर माइनस, सी एल माइनस, ये सब आते हैं इसमें, है ना. और कुछ कुछ है न्यूट्रल वाले, न्यूट्रल होके भी इलेक्ट्रॉन देते हैं. कौन दे सकते हैं न्यूट्रल होके भी इलेक्ट्रॉन, जिसके पास लोन पेयर्स हैं, ठीक है. एग्जाम्पल एनएस थ्री, एन के पास लोन पेयर है. वॉटर, ऑक्सीजन के पास लोन पेयर है ना. सो जिसके पास लोन पेयर से वो लोग भी क्या है, अपना इलेक्ट्रॉन जो है इस तरफ अट्रैक्ट हो जाएगा. सो दे आर ऑल्सो कॉल्ड एज न्यूट्रल न्यूक्लियोफाइल्स. समझ गए. सो यहाँ पर ये कार्बन जो है किस प्रकार का रिएक्शन देगा, पता चल रहा है यहाँ पर किस प्रकार का रिएक्शन दे सकता है. न्यूक्लियोफाइल तो आएगा, यहाँ पर ऐड हो सकता है क्या, एल्केन है ना. एल्केन में एडिशन रिएक्शन नहीं होता है, क्या होता है, सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन. Yes. तो न्यूक्लियोफाइल अगर आएगा किसको सब्स्टिट्यूट करेगा, इसको बोलेगा तू अपने इलेक्ट्रॉन लेना चाहता है ना, भाग यहाँ से. एक्स को बोलेगा तू अपने इलेक्ट्रॉन लेना चाहता है तो यहाँ से भाग जा, मैं हूँ कार्बन के पास. ऐसे करके एक्स को हटाएगा. तो यहाँ पर किस प्रकार का रिएक्शन देंगे ये लोग, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन. न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, तो एक्स को निकालेगा और उसके जगह में आके बैठ जाएगा, ठीक है. सो न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन. सो हम आगे चल के डिस्कस करेंगे डिटेल में, बहुत बड़ा टॉपिक है, ठीक है. शॉर्टकट इसको हम बोलते हैं एस एन रिएक्शंस. मजा आएगा उसमें, बहुत सारे फैक्टर्स हैं, बहुत सारी चीजें, ठीक है. सो यहाँ पर हम लोग बोल सकते हैं कि इस प्रकार का रिएक्शन दे सकता है फ्रॉम दिस डाटा. प्लस और क्या कंक्लूजन ले सकते हैं, जब यहाँ पर एक दो पोल बन गए प्लस एंड माइनस, इसको हम लोग क्या बोल सकते हैं, डाइपोल. केमिकल बॉन्डिंग में पड़े थे डायपोल. डायपोल क्या होता है जी, पोल. पोल मींस केमिस्ट्री में चार्ज, है ना. सो यहाँ पर एक चार्ज बना है और यहाँ पर एक चार्ज बना है. सो दो बना है इसलिए इसको बोलेंगे डायपोल. एंड इन दोनों के बीच में अगर डिस्टेंस आप मल्टीप्लाई करोगे तो आपको क्या मिल जाएगा, डायपोल मोमेंट. मोमेंट मिल जाएगा, ठीक है. तो कभी कभी इसका आपको पूछेगा डायपोल मोमेंट का ऑर्डर बताओ, किसका पूछेगा पता है, वो सिंपल वाला का, सिंपल वाला हैलोजन CH3F, CH3Cl, CH3Br, CH3I, ठीक है. सो ये चारों का कंपेयर करके बताना है किसका ज्यादा होगा, डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाता है कभी, है ना. तो डायपोल मोमेंट का फैक्टर आपको याद है, किसके ऊपर डिपेंड करेगा डिस्कस कर लेंगे. डायपोल मोमेंट का बात आ गया, अगर कल लिख लीजिए. मिटा दो सर, रुकिए रुकिए. कल जन्माष्टमी मना रहे हैं, परसों
कि मना ही नहीं रहे हो। कल मना रहे। ओके बिठा दो, तब तक सोचिए आप लोग बैटलमेंट का ऑर्डर क्या होगा। हाँ सर हो गया। तो डायपोल मोमेंट जो है ना डीवाई में जो कैलकुलेट किया जाता है तो उसका यूनिट डायपोल मोमेंट डिनोटेड बाय म्यू इज इक्वल टू क्यू इनटू डी होता है, ठीक है। क्यू मतलब आपका चार्ज है, डी मतलब डिस्टेंस। सो द पॉइंट इज बोथ ऑफ देम आर द फैक्टर्स, क्यू भी है डी भी है फैक्टर, बट कौन सा फैक्टर किसको डोमिनेट करता है। जैसे कि देखिए आप ले सकते हो यार CS3F CS3 CL CS3 BR CS3 I, ठीक है। सो चार लोग हैं, इनका कंपैरिजन चल रहा है। ओके द पॉइंट इज F खींचेगा C से, सो इसके ऊपर डेल्टा माइनस डेल्टा प्लस, और इधर भी CL खींचेगा, बट यहां पर मैं डेल्टा माइनस नहीं लिखूंगा बल्कि डेल्टा डैश माइनस, और इसको लिखूंगा डेल्टा डैश प्लस। ऐसे क्यों लिखा, क्योंकि फ्लोरीन जितना जोर से खींचता है क्लोरीन उतना जोर से नहीं खींचता। फ्लोरीन का इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सबसे ज्यादा है इसलिए ज्यादा खींचेगा। ज्यादा खींचेगा मीन्स व्हाट, ज्यादा नेगेटिव चार्ज क्रिएट होगा, ठीक है। और यहां पर कम खींचेगा तो कम नेगेटिव चार्ज क्रिएट होगा। दैट मीन्स व्हाट आई कैन से कि डेल्टा माइनस का वैल्यू इज ग्रेटर देन डेल्टा डैश माइनस। सिमिलरली ब्रोमीन भी खींच रहा है इधर, तो यहाँ पर डेल्टा डबल डैश माइनस होगा, कुछ दूसरा तीसरा ले लिया मैंने, और यहाँ पर डेल्टा डबल डैश प्लस होगा, है ना। और इसका जो वैल्यू है ब्रोमीन और कम खींचेगा सीएल से, मतलब ये जो नेगेटिव वैल्यू क्रिएट होगा, जितना ज्यादा खींचने से उतना ज्यादा वैल्यू, जितना कम खींचने से उतना कम वैल्यू, उतना कम नेगेटिव। तो ये आपका क्या होगा, डेल्टा डबल डैश माइनस। और यहाँ पर ले लिया अगर डेल्टा ट्रिपल डैश माइनस, तो ये डेल्टा ट्रिपल डैश प्लस। तो लॉजिकली देखा जाए तो डेल्टा ट्रिपल डैश सबसे कम होगा। नाउ देखिए ये तो हो गया आपका चार्ज फैक्टर, ना आपका चार्ज फैक्टर, चार्ज सबसे ज्यादा हो रहा है किसका, F का। तो उस लॉजिक के हिसाब से क्या होना चाहिए, ऑर्डर ऐसे होना चाहिए, ऑर्डर ऐसे होना चाहिए, एक्सपेक्टेड मत बनाइएगा, ठीक है। व्हाट अबाउट डिस्टेंस, डिस्टेंस भी तो एक फैक्टर है, है ना। तो डिस्टेंस के हिसाब से ऑर्डर क्या होगा, ऑपोजिट ऑपोजिट है ना, है कि नहीं, क्योंकि आयरन का साइज बड़ा है ना। हाँ सर, साइज बड़ा है तो बॉन्ड लेंथ ज्यादा होगा, बॉन्ड लेंथ ज्यादा होगा तो डिस्टेंस ज्यादा होगा। तो क्यू लेने से इस तरफ हो रहा है, डी लेने से उस तरफ हो रहा है, बोथ द फैक्टर्स आर शोइंग डिफरेंट पैटर्न्स, है ना। बट दोनों में से कौन डोमिनेट करता है, क्यू डोमिनेट करता है। याद रखिये चार्ज डोमिनेट्स अवर डिस्टेंस, चार्ज फैक्टर डोमिनेट्स अवर डिस्टेंस। तो उस लॉजिक के हिसाब से देखेंगे तो हमारा चार्ज जिसका ज्यादा है म्यू वैल्यू ज्यादा होगा, तो इसका वैल्यू ज्यादा होगा। बट अगेन इसमें एक्सेप्शन है, आपको पता है फ्लोरीन का साइज है एक्सट्रीमली स्मॉल, तो एक्सट्रीमली स्मॉल होने की वजह से, है ना, उसका रैंक वन से कहीं बीच ही चले जाएगा, है ना। तो अकॉर्डिंग टू द वैल्यूज आप देख सकते हो, जो गिवन वैल्यूज है डायपोल मोमेंट का, कहाँ चला गया, CS3F का वैल्यू देखिए 1.847, CS3CL का वैल्यू देखिए 1.860, है ना, मतलब तीसरा का देखिए 1.830। तो रैंक वन से कहाँ चला गया जी, ये आपका एक्सपेक्टेड ऑर्डर है। एक्चुअल ऑर्डर क्या होगा, CS3 CL CS3 F
CH3Br and CH3I. Reason है reason due to extremely small size of बस हो गया समझ में आया कि कुछ डाउट है ना तो पूछ के सर फ्लोरीन तो इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट नहीं कर रहा है खाली इलेक्ट्रॉन क्लाउड को अट्रैक्ट करेगा तो साइज का फैक्टर क्यों है साइज एक्सट्रीमली छोटा है ना साइज का फैक्टर इसलिए आ रहा है क्योंकि डी है इसमें फॉर्मूला में डी इज डिस्टेंस बॉन्ड लेंथ इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करे या ना करे बॉन्ड लेंथ तो मैटर कर रहा है ना बॉन्ड तो बना है बॉन्ड बन गया तो बॉन्ड लेंथ होगा वो बॉन्ड लेंथ जो है और डिस्टेंस है सो एक्सट्रीमली स्मॉल है तो म्यू का वैल्यू कम हो जाएगा डी के वजह से बिकॉज डी विल बी वेरी लेस देन म्यू आल्सो विल बी वेरी लेस ठीक है और कुछ नहीं ठीक है सो दिस इज अबाउट टुडेज क्लास इन द नेक्स्ट क्लास वी विल बी डिस्कसिंग अबाउट प्रिपरेशन ठीक है नेक्स्ट क्लास में प्रिपरेशन के बारे में पढ़ेंगे चलो सो आज ना हमने पढ़ा क्लासिफिकेशन नोमेनक्लेचर एंड नेचर ऑफ सी एक्स बॉन्ड एंड उसमें डायपोल मोमेंट सी एक्स बॉन्ड के वजह से है ना वो किस प्रकार का रिएक्शन देते हैं है ना प्लस डायपोल मोमेंट सो दिस इज अवर टॉपिक्स ऑफ टुडेज क्लास ठीक है सो होप आप लोग को समझ में आया ठीक है समझ में कुछ नहीं आया तो आप मुझे पूछ सकते हो Again, we have a backup evening class. So, respond to your attendance. Sir, recording off कर दीजिए. Yeah. मैं से याद दिलाता है बार-बार. क्या कर last में हम लोग को देख recording. Recording. Last में हम लोग देखते हैं recording ना तो attendance का भी आ जाता है. सही है. Okay guys, so DAV. ओम प्रेजेंट सर सत्य प्रकाश प्रेजेंट सर सोमियासिस प्रेजेंट सर प्रेम प्रेजेंट सर पतियुस प्रेजेंट सर हिमांशु प्रेजेंट सर हर्षित प्रेजेंट सर दो मिनट नेक्स्ट आयुष्मान प्रेजेंट सर सत्यम प्रेजेंट सर अनुभव प्रेजेंट सर आशीष प्रेजेंट सर रोहन प्रेजेंट सर सौरभ प्रेजेंट सर शुभांकर शुभांकर नहीं है श्रद्धा प्रेजेंट सर अंशिता प्रेजेंट सर नेक्स्ट रश्मि प्रेजेंट सर मला प्रीति प्रेजेंट सर ललित प्रेजेंट सर सुब्रत प्रेजेंट सर राहुल प्रेजेंट सर आनंद प्रेजेंट सर आशीष वर्मा प्रेजेंट सर श्रिया प्रेजेंट सर विशाल प्रेजेंट सर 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 मेरा शुभंकर सर मेरा नेटवर्क का प्रॉब्लम चल रहा है अच्छा अच्छा हो ना ठीक पुट कर दो इनसाइट में अविनाश यस सर शुभम शुभम अंशुमन प्रेजेंट सर यस सर संदीप प्रेजेंट सर
राहुल प्रेजेंट सर. सुभोजित प्रेजेंट सर. सौम्या प्रेजेंट सर. आकाश प्रेजेंट सर. दीपांकर हरिहर प्रेजेंट सर. विश्वजीत अनुराग प्रेजेंट सर. सर विश्वजीत सर. ओके सो आपका होमवर्क है जी. क्या क्या होमवर्क टाइम पे कीजिएगा नहीं तो बाद में इतना पछताओगे. देखो ऑर्गेनिक में एक्सपर्ट बनना है तो कुछ चीज है सबसे एक्सपर्ट मतलब आपको पता कैसे चलेगा आप ऑर्गेनिक में एक्सपर्ट होगे नहीं. हाँ फ्रॉम कन्वर्जन्स है ना. एक कंपाउंड दिया रहेगा वो कंपाउंड से दूसरे कंपाउंड तक कैसे जाओगे. ठीक है तो यू नीड टू यूज डिफरेंट डिफरेंट रिएजेंट्स सो दैट यू कैन रीच टू डेस्टिनेशन फ्रॉम सोर्स. सो आपको बीच बीच रिएजेंट का सब जरूरत पड़ेगा तो वहां पर जो रिएजेंट्स हैं वो आपको पहले से पता रहना चाहिए. अब दिमाग से निकाल के वहां पर यूज करोगे और फाइनल डेस्टिनेशन तक पहुंचोगे तो वो आपका हो गया मीन्स आप ऑर्गेनिक में एक्सपर्ट हो. ठीक है तो वहां तक पहुंचने के लिए आपको बहुत सिंसियर करना है. ठीक है और ऑर्गेनिक में क्या इंपॉर्टेंट होते हैं. नेम डिस्टिंक्शन इंपॉर्टेंट होते हैं. ठीक है रिएजेंट्स इंपॉर्टेंट होते हैं. डिस्टिंक्शन इंपॉर्टेंट होते हैं. टेस्ट हाउ टू डिस्टिंग्विश टू डिफरेंट कंपाउंड्स वो इंपॉर्टेंट होते हैं. ये सब डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं तो इसलिए मैं क्या बोलता हूँ कि ये सब का लिस्ट बना लो है ना. रिएजेंट्स का लिस्ट बना लो और नेम डिस्टिंक्शन का लिस्ट बना लो हो जाएगा. और आपका नेम डिस्टिंक्शन का लिस्ट बना लो काफी है. ठीक है सो प्लीज बी सिंसियर. ठीक है मैं हर साल देखता हूँ कुछ लोग क्या होता है ना बोलते हैं हो जाएगा बट प्रॉब्लम हो जाता है बाद में है ना. तो एक भी कॉन्वर्सेशन नहीं हो पाता है उनसे हाथ नहीं चलता है एग्जाम में. ठीक है सो इसलिए थोड़ा सतर्क रहना है. सो आपका होमवर्क है एक्सरसाइज 10.1 10.2 10.3 ऑल्सो. ठीक है सो टोटल होमवर्क मैं आपके यहाँ पर लिख दे रहा हूँ. बाय नेक्स्ट क्लास आपको कंप्लीट रहना चाहिए नोट पे ही. सो एक्सरसाइज क्वेश्चन 10.1 10.2 10.3 एग्जाम्पल 10.1 10.2 इन टेक्स्ट 10.1. सो ये आपका होमवर्क है. बाय नेक्स्ट क्लास. नेक्स्ट क्लास कब है. कल तो नहीं है होगा तो परसों. परसों शायद छुट्टी हो सकता है ना. तो हमारा परसों है सो जन्माष्टमी परसों छुट्टी हो सकता है लग रहा है. नहीं होगा तो क्लास करेंगे और क्या. अगर छुट्टी हो गया देन नेक्स्ट क्लास हमारा होगा कब. फ्राइडे. ठीक है इवनिंग क्लास तो चलते रहेगा उससे टेंशन नहीं. ओके गाइस कितना थैंक यू. रिकॉर्डिंग ऑफ नहीं हुआ क्या. थैंक यू सर.